जैक हमने इसका रिप्लेस कर दिया है, ठीक है। इसके सारे पॉइंट जो है हमने मेक श्योर कर लेना है कि सारे सोल्ड हैं, ओके हैं। और जहाँ से हमारा पॉइंट बर्न था हमने इसे रिप्लेस किया, ये चीज़ ओके हो गया। अब हम इसे चार्ज पे लगा कर चेक करेंगे। ये हमारा जैक लग गया, ठीक है। और नेक्स्ट हम इसे चार्ज पे लगा के स्टार्ट हो गया हमारी चार्जिंग, ओके हो गया। वहाँ से हम पेयर भी ले रहे हैं और ये स्टार्ट हो गया चार्जिंग। तो ये हमारा सोल्यूशन था। बेस्ट ऑफ लक।